जो आज तराही में पढ़ने जा रहे हैं, दरअसल तीसरा पारा है जिसमें दो सूरतों का हिस्सा है। एक तो सूरह बकरा जो सबसे बड़ी सूरत है उसका आखिरी हिस्सा है, और जो सूरह आले इमरान दूसरी सूरत है उसका इब्तदाई हिस्सा है। सूरह बकरा के का जो आखिरी हिस्सा है उसमें जो है कई एक अहम बातें जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र फरमाई है। चुनांचे इस सिलसिले में चार अहम बातें जो है मजकूर हैं। सबसे बड़ी बात दो बड़ी आयात का जिक्र है इन आयतों में जो आज हमने पढ़ी, जो आयतुल कुर्सी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क्यूम, इसी तरीके से आयत खुदाईया जो या अय्युहल लजीना आमनू इज़ा तदाईतुम, एक सूरह है एक आयत आएगी सबसे बड़ी आयत है। इसी तरह से दो नबियों का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है। तीसरी बात ये कि सदका और सूद का जिक्र फरमाया है, और चौथी बात ये कि मेराज का एक खास तोहफा जो मेराज में कई एक तोहफे अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए थे उसमें से एक तोहफे का जिक्र फरमाया है। तो दो बड़ी आयात, एक तो आयतुल कुर्सी जैसे मैंने अभी जिक्र किया, इस आयत की बड़ी अहमियत जो है आगे आई हुई है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि जो शख्स हर बार नमाज के बाद इस आयत के पढ़ने का इहतमाम करे तो देर इस बात की कि उसकी वफात हो कि उसी का जन्नत ही है। इसी तरह से इस आयत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीम आयत करार दिया है, तो मेरा सुबह बहुत बड़ी फजीलत है। और क्यों ना हो, क्योंकि इस आयत को अगर आप गौर से पढ़ेंगे तो जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ذات کا پریچے اللہ کی ذات کا تعارف اس آیت میں کیا گیا ہے، اس طرح سے کہیں پر قرآن کریم نے جو ہے دوسری آیات میں ذکر نہیں کیا، سورہ اخلاص ہے، لیکن اس آیت کے اندر اور ڈیٹیل انداز ہے، یعنی کہ سارے معبودان باطل اس آیت کی روشنی میں چھٹ جاتے ہیں، ذات واحد کا تعارف جو ہے ثابت ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے جو دوسری آیت ہے وہ آیت مدائنہ جو یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات، جو کہ آیت نمبر ہے 282، مسلمانوں کے باہم ہونے چاہیے، تجارت کا لین دین ہونا چاہیے، مسائل کو ذکر کیا ہے، قرض کے حوالے سے، تجارت کے حوالے سے، خاص طور سے اس بات کا ذکر کیا ہے قرض کے حوالے سے کہ جب تم ایک دوسرے کو قرض دو تو اس کو لکھ لیا کرو اور گواہ حوالہ اس پر بنا لیا کرو۔ پھر بھائی یہ بہت اہم بات ہے لکھ لینا، کیونکہ لکھ لینے کی صورت میں اس شخص کو جس نے آپ جس کی مدد آپ نے کی ہے، جس کو قرض دیا، اس کو بھی تھوڑا فکر رہے گی اور وہ اپنے وعدے پر جو ہے کھرا اترنے کی جو ہے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ دوسری بات یہ کہ بس اوقات آدمی میں انسان ذہن سے اتر جاتی ہے، باتیں تھوڑی خلط ملط چیزیں ہو جاتی ہیں، تو وہ تمام چیزیں جو ہے شاید ختم ہو جائیں گے جب آپ لکھ لو گے اور بعد آپ ایک دوسرے سے سائن کر کے جو ہے اس چیز کو رکھو گے، تو یہ بہت ہی اہم چیز ہے جس کو اپنایا جائے۔ اسی طرح سے دو نبیوں کا جو ذکر فرمایا ہے، ایک تو ابراہیم علیہ السلام والسلام کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے نمرود کے ساتھ جو اس کا مباحثہ ہوا، نمرود جو کہ ان کے زمانے کے جو ہے ایک سرکش بادشاہ تھے، دراصل ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی دعوت ان کے سامنے پیش کی کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ زندگی اور موت کا مالک ہے، یہی وہ امید جو زندہ کرتا ہے موت دیتا ہے۔ تو نمرود جو ہے اس بات کو مذاق کو اڑاتے ہوئے کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، یہ تو میں بھی کرتا ہوں۔ چنانچہ اس نے دو ایسے قیدیوں کو بلایا جن میں سے ایک قیدی کی رہائی کا فیصلہ ہونا تھا اور ایک قیدی کو سزائے موت ملنی تھی، تو جس کو سزائے موت ملنی تھی اس کو تو چھوڑ دیا کہ دیکھیے دیکھیے جس کو میں مرنا تھا اس کو میں نے موت سے دو جس اور جس کو جس کی موت کا فیصلہ تھا اس کو تو رہا کر دیا، اور جس کو چھوڑنا تھا اس کو پنشمنٹ اس طرح سے دی کہ اس کو موت سے دو چار کر دیا۔ تو اس طرح سے وہ کہنے لگا کہ دیکھیے یہ کام تو میں بھی کرتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اگلا جو داؤ کھیلا وہ ایسا کہ ندی کا فرض تعبیر کیا ہے اللہ تعالیٰ تعالیٰ نے کہ ابراہیم نے آگے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو یقینی بشمس من المشرق فقط بھی حاضر ہو، جو مشرق سے میرا رب سورج کو نکالتا ہے اگاتا ہے، تو اگر جو ہے رب ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا دے سورج کو کہ اتنا سننا تھا، وہ ہی میں اللہ کا فرض کہ وہ نمرود جو ہے حق پکا رہ گیا جو ہے اس طرح سے۔ اور اسی طرح سے دوسرے نبی کا ذکر اللہ نے جو ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا ہے، ان کا اتر ایک بستی کے پاس دراصل ہوا تھا، جو بستی کا باہ بستی تھی اس کے حوالے سے وہ کھڑے ہو کر کے ذرا سوچنے لگے اور کہنے لگے اللہ اس طرح سے یعنی محمد نہیں بن رہا جاتا ہے تمہاری افواہ یا تمہارا اوشیا
अल्लाह की मस्ती बिल्कुल बुलट पलटी, तो ही पड़ी है और बिल्कुल खाक आलू तो हो गई है। काला अल्लाह के लिए हाल इल्ला वबाद हो गया, अल्लाह इसके तबाह होने के बाद, इसके मरने के बाद इस तरह से जो है तू इसे उठा लेगा। चुनाचे अल्लाह तआला ने ज़ुहैर अलैहिस्सलाम को 100 साल के लिए जो मौत की नींद सुला दिया और फिर उसके बाद अल्लाह तआला ने उसको जो है उठाया, पूछा काला कबल बिस्ता, कितने टाइम वक्त तू तुझ पर जो है मौत आनी रही। तो वो कहने लगा कि कुछ वक्त का कुछ हिस्सा, यानी चुका उसको एहसास ही नहीं था कि मुझे मुझ पर इतना लंबा जमाना जो है गुजर चुका है। अल्लाह तआला ने फरमाया कि देख अपने इस जो है खाने को और देख अपने तो इस जो है गधे को जो सवारी के तौर पर उनके पास थी, ये तमाम चीजें जो है तुम्हें बतलाएंगी कि तुम पर जो है कितना, यानी बतलाएगा उसको मीना का आप का अमान का हुआ मीना का आप से अल्लाह तआला ने 100 साल तक जो है उस पर मौत जारी की। यानी कि अल्लाह तआला ने गोया दोनों वाकयात के जरिए से इस बात का जिक्र फरमाया है कि अल्लाह की कुदरत क्या है और ये कि अल्लाह तआला के लिए कोई मुश्किल नहीं है कि वो मौत के बाद जो है दोबारा जिंदगी नए लोगों को दोबारा नहीं उठा ले। इसी तरह से अल्लाह तआला ने सूद और सदके का जिक्र किया है, सूद के हवाले से मुख्तलिफ फजाइल बयान किए हैं कि लोगों तुमने रोजी तुम्हें दी है उससे सदका कर लो, उसे खर्च कर लो अल्लाह के रास्ते में। कब इसके एक वो वक्त आए कि जिस दिन ना कोई सिफारिश कबूल होगी ना कोई दोस्त और दोस्त होगा कि वहां पर किसी तरह की कोई मदद हो जाए, उससे पहले पहले खर्च कर लो। और खर्च करने की एक और फजीलत अल्लाह ने बयान की कि खर्च करने वालों की मिसाल बयान की अल्लाह ने, खर्च करने वाले ऐसे ही समझो कि कोई शख्स जो है एक दाना जमीन में डाले, उस दाने के जरिए से 7 पेड़ उगे, 7 पालियां लेकर के उगे और हर पाली में 100 दाने हों तो गोया 1 रुपए का अल्लाह के हुजूर गोया 700 मरतबा उसको बढ़ा चढ़ा करके सवाब अदा किया जाता है। सदके की इतनी कीमत अल्लाह के हुजूर है। तो ये कि अल्लाह तआला ने सबसे की तरफ रब्बत दिलाई खर्च करने की तरफ, अलबत्ता साथ में वाजे कर दिया कि जो है सदका को कौन सी चीज साइन कर देती है, फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनू ला तुबतिलु सदकातिकुम बिल्मन्नि वल अज़ा, के ईमान वालों अपने सदके को एहसान और तकलीफ के जरिए से जाहिर मत कर दो। यानी दिया और नमूद अगर तुम्हारा मकसूद है कि मैं जो खर्च कर रहा हूँ इसके जरिए से मेरे मुझे नाम मिले, मेरा मुझे लोग इज्जत दें, तो फिर ऐसी सूरत में ये सदका बातिल और बेकार हो जाता है। और इसी तरीके से अगर मकसूद सामने वाले शख्स को जिसको तुम ताहुल कर रहे हो ताकि वो तुमसे दब कर रहे, नजरें झुका करके रहे, तुम्हारे जो है उमूर में हाथ बटा ले, तो इस तरह के मकासद अगर है तो फिर इससे जो है सदका जाहिर हो जाता है। इसी तरह से सदके के हवाले से अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि सदका तुम जो है जाहिर भी दे सकते हो, तुम तो सदका की फरी नहीं मांगी, अगर तुम जाहिर करके दो अगर ऐलान दो तो ये भी ठीक है, लेकिन वही तुफा अगर तुम खुद को छुपा करके दो तो ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है, क्योंकि इसके अंदर रिया और नमूद जो इंसान के अंदर आमतौर से आ सकता है खुले उसमें सूरत में, तो उससे कम से कम जो है ज्यादा हिफाजत हो जाती है। बाकी इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आदमी खर्च करने की सूरत में वो ये समझता है कि शायद मेरे खर्च करने की वजह से औरों को भी रफ्त मिल जाए, तरजीह मिल जाए और वो अपने जज्बात पर कंट्रोल रख सकता है, तो फिर ऐसी सूरत में ऐसे हालात में जो है दिखाकर यानी भरल एहराम देना वो ज्यादा अफजल हो जाता है। सूद के हवाले से अल्लाह तआला ने जिक्र फरमाया है कि सूद ये अल्लाह ने बैअ को तिजारत को हलाल किया है और सूद को हराम किया है और फरमाया यमहुल्लाहु रिबा व युसदका है अगली आयत में कि फरमाया कि अल्लाह तआला सूद को खत्म कर देता है और रिबा सदका को उसमें नमो उसमें जो है बढ़ोतरी अदा करता है। जितना आदमी खर्च करेगा इंशाल्लाह उसका अल्लाह तआला का वादा है, अल्लाह तआला बहुत से उसके रास्ते ऐसे खोल देगा कि उसके बाद के अंदर खरो बरकत का मुजरिया उसका खर्च करना बन जाएगा। और अगर आदमी इसके बावजूद के इन फजाइल को अल्लाह ने जिक्र किया, सदका के फजाइल जिक्र किए, सूद से बचने की तरजीह की, अगर फिर भी आदमी नहीं बचता है तो अल्लाह ने ऐलान भी कर दिया कि भाई जब तक हलो अगर बात नहीं होगे हर दिन बिन अल्लाह की रसूली तो सुन लो तुम अल्लाह अल्लाह के रसूल से गोया ऐलान जंग कर रहे हो। और इसी तरह से फरमाया अल्लाह ने कि वो लोग जो सूद खाते हैं अल्लाह ने यकुलो न रिबा ला यकुम इल्ला कमा यकुम अल्लजी यतखबतुहु शैतान मिन अल-मस, वो रोजे महशर जब अल्लाह के हुजूर उठाए जाएंगे उनको जब जिंदगी दी जाएगी ऐसे समझो कि शैतान ने उनको खबती बना दिया है, बिल्कुल बदहवास पागल पागलों की तरह जो है वो गोया जो है उनका हश्र होगा, जो पहचान लिए जाएंगे कि ये शख्स जो है ये काम किया करता था। तो अल्लाह ने फरमाया कि सूद से जो है बाज रहो दूर रहो। इसी तरह से
अल्लाह तआला ने महराज का वाकया महराज का एक खास तोहफे का जिक्र किया है और वो तोहफा है आमन रसूल बिमा उसी नहीं रही और रब्बी मल मुमिनून जो इस सूरह बकरा की आखिरी दो आयात है। दरअसल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो महराज कराई गई तो उस मौके से कुछ खास चीजें हैं, तीन चीजें अल्लाह तआला ने खुसूस अदा की थी। नमाज से पंज वक्त जो है उस वक्त उसी वक्त का ये तोहफा है। इसी तरह से ये दो आयात भी उसी वक्त अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया था अता की थी। और इन दो आयात के हवाले से एक फजीलत ये भी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है कि जो शख्स रात में आखिर वक्त में सोने से पहले इनको पढ़ता है तो वो ये आयतें का पता उसके लिए काफी हो जाती है। मतलब ये कि अल्लाह के रसूल से उसके लिए एक जो है इबादती गार्ड जो है मुतय्यन हो जाता है और वो शख्स अगर इस बीच में जो है वो अगर मर भी जाता है वफात अगर उसकी हो जाती है तो सीधा जो है जन्नत का पता उसको बचाने की हर तरह से यानी दुनिया के शुरू और फितन से भी और कभी जो है मुश्किल से भी जो है इसके उसके लिए काफी हो जाएंगी। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस इन आयात के हवाले से ये बात भी साबित है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जो दो आयतें दी गई हैं जो है जो अल्लाह का अर्श अल्लाह के खजाने में से खास करके ये दो आयतें जो है दी गई है अल्लाह के से दरअसल ईसाइयों का एक वफ्द आया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास
और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उनके अपने मोतकदात अपने अकाइद थे अपनी जो फिक्र थी उसके हवाले से कुछ चीजें जिक्र की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रद्द किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस मौके से ही एक तरह से ये आयात अल्लाह ने नाजिल फरमाई कि इन चीजों का आप ये जवाब जो है दें। बिलखसूस चूंकि वो ईसा अलैहिस्सलाम को या तो अल्लाह ही मानते थे या तो इब्नुल्लाह मानते थे या तो तस्लीस के कायल थे कि मतलब ईसा मरियम अल्लाह तीन मिलकर के जो है एक खुदा है, तो एक तरह से मुख्तलिफ तजाद उनके अकाइद में थे। तो अल्लाह ने मुख्तलिफ तरह से उनके इस इनको अतकदाद और इनकी इस फिक्र का जो है रद्द किया इन आयात के अंदर। इसी तरह से तीसरी चीज है लास्ट में, अंबिया साबिकीन से अल्लाह ने वादा एक खास वादा लिया, अहद लिया। वो अहद दरअसल ये था कि चूंकि चार वाकयात हैं, मैं पहले इस मुख्तसर जो चीजें हैं उन्हीं को जिक्र कर दूं। अंबिया साबिकीन से वादा अल्लाह ने था कि नबीयीन लमा आतैतुकुम मिन किताब व हिकमा सुम जाअकुम रसूल मुसद्दिकुन लिमा मअकुम लतुमिनन बिही व लतनसुरन्ना, कि जब मैं तुम्हें किताब व हिकमत अता कर दूं यानी तुम्हें नबी बना दूं, लेकिन अगर उसके बाद तुम्हारी ही दौरे हुकूमत में कोई और नबी आ जाता है तो उस पर तुम्हें भी ईमान लाना जरूरी होगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनसे ये बाज़ाब्ते वादा लिया। अकररतु, अल्लाह ने फरमाया क्या तुमने इकरार किया? उन्होंने कहा आलू अकररना, हमने इकरार किया है और अल्लाह हम इस बात पर गवाह है। चुनाचे उन्होंने इस बात कहने को अल्लाह ने बताया न सिर्फ उम्मतों से बल्कि नबियों से भी ये वादा ले चुका है कि जब कोई तुम्हारे बाद कोई और नबी आए तो उस पर तुम्हें भी ईमान लाना जरूरी होगा। इसी तरह से अल्लाह तआला ने जो चार अहम वाकयात जिक्र किए हैं उनमें से पहला वाकया जिक्र किया है जंगे बदर के हवाले से, जिसमें अल्लाह ने अपनी कुदरत का जिक्र यूं फरमाया है कि तुम बड़ी कम तादाद में थे, तुकातिलू फी सबीलिल्लाह व उखरा कासरत यरौना, उस वक्त को याद करो यानी तुम्हारे लिए दो जमातों के अंदर अल्लाह की कुदरत की निशानी मौजूद है कि जब वो दोनों जमातें बाहम जो है उलझ गई थी, गुत्था पुत्ता उनकी हो गई थी, एक जमात थी जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रही थी यानी मुसलमानों की जमात, दूसरी थी जो कि काफिरों की जमात थी। अल्लाह ने इन दोनों जमातों को मुखालिफ जमात की नजरों के अंदर जो है डबल करके दिखलाया, यानी मिसाल तौर पर अगर मुसलमानों की तादाद यहाँ पर कितनी थी 313 या 314 317 ये तीन रिवायतें आती हैं, तो अल्लाह तआला ने इनकी नजरों में उनकी तादाद कुफार की तादाद इनकी डबल दिखलाई, मुसलमानों की डबल, यानी कि एक तरह से तकरीबन 700 और 650 की तादाद में, और इसी तरह से कुफार की जो तादाद थी वो 1000 थी। अल्लाह ने अपनी कुदरत से मौजज़ाती तौर पर मुसलमानों की तादाद उनकी नजरों में 2000 दिखलाई है ताकि मुसलमानों की हिम्मत बढ़े, और उधर बड़ी दिखाने का मकसद मुसलमानों की जमात को 313 की जमात को 2000 दिखाने का मकसद क्या था, ताकि काफिरों पर रौब और जो है मुसलमानों का आ जाए, क्योंकि ये जरूरी था। पहली ही जंग थी ये मुसलमान कुफर और इस्लाम की, तो इस मार्के के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी कुदरत का ये शाहकार था बिलाशुबा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत से इस तरह से किया और इस तरह से ये शिकस्त खुर्दा जो है काफिरों की जमात हुई, मुसलमानों की को अल्लाह ने फतह अता फरमाई। इसी तरह से दूसरा वाकया मरियम के पास, मरियम अलैहिस्सलाम के पास बेमौसम फलों का आना है। उस वक्त यानी मरियम अलैहिस्सलाम को जब उनकी वालिदा ने जना इमरान की बीवी ने नजर मानी थी कि अल्लाह अगर तू मुझे बेटा देगा तो मैं तेरी रात में उसे वक्फ कर दूं, लेकिन हुआ ये कि उनके बदन में जो है मरियम जो है आई, यानी तो उसने इबादत ताज्जुब से जिक्र भी किया कि अल्लाह ये तो लड़की है और जो है मर्द औरत की तरह कैसा हो सकता है, यानी कि वो उनकी तमन्ना थी लड़का लेकिन अल्लाह ने दिया उनको लड़की, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको क्या मालूम था कि अल्लाह बता रहा इतनी अजीम इस खातून को बनाएगा, चार चुनिंदा खवातीन में से एक बड़े मर्तबे वाली शर्फ वाली जो है औरत मरियम अलैहिस्सलाम से, जिसके बतन से अल्लाह ने आगे चल करके ईसा अलैहिस्सलाम जो एक अहम उलुल अज़्म रसूलों में से है उस रसूल को अल्लाह ने जो है जन्म दिया। तो उसके बाद में होता क्या है कि ये बच्ची इनकी वालदा इनकी इनको लेकर के जो है पालती है पोसती है, तो अल्लाह कुदरती तौर पर एजाजी मौजज़ाती तौर पर इनके खाने पीने का नज़्म नस्क करता है और इतना जबरदस्त निज़ाम
कि बेमौसम फल इनके पास मौजूद होते हैं, तो ज़करिया अलैहिस्सलाम का गुजर इनके पास था, वो इनकी कमालत करते हैं, वकफ़ना ज़करिया, ज़करिया कमालत इनकी करते हैं। तो जब जब ज़करिया मेहराब में आते तो देखते कि उनके पास जो है पाकीज़ा रोजी मौजूद है। आर या मरियम अन्नार की हाला, कहते कि मरियम ये कहाँ से आया, आर हुआ मिन इंदिल्लाह, कि ये अल्लाह के पास से आया है। यानी क्योंकि एक नामुमकिन सी बात थी वहां पर वो फल का पाया जाना, तो वे सवाल करते तो कहते कारत में नहीं दिल्ला। इसी तरह से अल्लाह तबारक तीसरा वाकया जो है ज़करिया अलैहिस्सलाम के हवाले से जिक्र किया है अपनी कुदरत का, वो इस तरह से कि ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बड़ी उम्र तक औलाद से महरूम रखा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बाद इनको बशारत सुनाई कि अन्ना अल्लाह युबश्शिरुका बियहया जबकि मेरी खुद की अपनी हालत ये है, मैं तो बूढ़ा हो चुका हूँ। सूरह पापा के अंदर जिक्र है बाजार यहाँ की वर्ग वर्ण है कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, और वहाँ है कि मेरे बाल पक चुके हैं, यानी मैं तो बिल्कुल बूढ़ा हो चुका हूँ। वह बड़ा आखिर दूसरी तरफ मेरी बीवी भी जो है पांच है, अल्लाह मुझे औलाद कैसे मिल सकती है। अल्लाह ने फरमाया काल कदा इन अल्लाह या फरमाइश, अल्लाह जो फैसला कर लेता है तो वो हो गया रहता है, अल्लाह ऐसे ही करेगा। चुनांचे उसके बाद अल्लाह ने एक निशानी दी कि जब तुम्हारी बीवी के पतन में ये यहया नाम का बच्चा आएगा जो हम तुम्हें देना चाहते हैं, तो उसकी निशानी ये है कि आया तो कर अल्लाह तो कर लिमन्ना ससलाम तैयार इतना रमजा, कि तुम तीन दिन तक लोगों से बात नहीं कर पाओगे सिवाय इशारे के, इशारे से बात कर अपनी बात कह पाओगे, जबान तुम्हारी बावजूद इस वक्त सलाहियत रखती है लेकिन उस वक्त नहीं बोल पाओगे। तो इस तरह से अल्लाह ने अपने कुदरत का एक ये वाकया जिक्र किया है इन आयात के अंदर। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक अहम वाकया जिक्र किया है ईसा अलैहिस्सलाम का बगैर बाप के पैदा करने का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मरियम अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के जो है ईसा अलैहिस्सलाम जो है अता किए, और उस वक्त जबकि मरियम अलैहिस्सलाम को इनकी खुशखबरी सुनाई गई तो मरियम अलैहिस्सलाम की भी हालत यही हुई। उन्होंने ताज्जुब से कहा कि अल्लाह मुझे बेटा कहाँ से आ सकता है, औलाद कहाँ से हो सकती है, वरना हमसे इतनी बशर जबकि मुझे तो किसी इंसान ने छुआ तक नहीं है, क्योंकि मर्द और औरत के मनाब से जो है एक आम दस्तूर इलाही है, लेकिन इस दस्तूर के खिलाफ अल्लाह ने अपने कुदरत का शाहकार दिखाया लोगों को कि अल्लाह इस तरह से भी कादिर है। तो बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जवाब दिया कारक अल्लाह यकुलुकुम आयशा, अल्लाह इसी तरह जब चाहता है जो चाहता है पैदा कर देता है, उसको असबाब की जरूरत नहीं है। इज़ा क़ज़ा अमरन, जब वो किसी अमर का फैसला कर देता है तो कहता है कुन फयकून, तो वो चीज जो है हो जाती है। और उसके बाद अल्लाह तबारक ने इस ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से जिक्र फरमाया है कि ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे वाहिद एक तरह से बच्चे हैं, चंद एक बच्चों का और भी जिक्र मिलता है जो उस उम्र में बोले हैं जिस उम्र में बोलना नामुमकिन है, यानी गोया मौजज़ा है अल्लाह का के अभी ये बोल रहे थे जब इसकी माँ पर तौपत लगाई इस आम हाथ से हट करके चूंकि बच्चा वजूद में आया था, तो यहूदी उन्हें तौपत लगाती कि ये तो जो है फना शख्स के साथ जो है जिना के जरिए से ये बच्चा लाई है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बच्चा जो कि अभी शीर पाड़ी की उम्र में था बोल पड़ा कि इन्नी अब्दुल्लाह, सूरह बकरा के अंदर उसका जिक्र है कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह का नबी हूँ। अल्लाह ने यहाँ पर उसका जिक्र फरमाया वयुकल्लिमुन्नास फिल्लाह, कि वो लोगों से गोद के अंदर जो है बात करता था, यही अल्लाह ने जो ये ईसा को दिए मरियम अलैहिस्सलाम को लोगों से अपनी बात जो है गोद के अंदर जो है मरियम की अभी गोद में है कि वो अपनी बात कहते थे। और इसी तरह से अल्लाह तबारक ने एक अहम जो है उसूल जिक्र फरमाया है ईसाइयों के हवाले से, चूंकि ये सब आयात है बाजार की किरत में, कि तुम बहुत सारी जो बातें कहते हो, अगर ये दावत मुबादला की जो बात आई, मुबादला का मतलब ये होता है कि सामने वाला मद्दे मुकाबले अगर वो हठधर्मी पर आया हुआ है और अपने आप ही को हक पर जो है साबित कर रहा है, दलाइल के बावजूद दलाइल और हुज्जत देने के बावजूद नहीं मान रहा है, तो फिर जो अहले हक हैं उनके लिए इस बात का शरीयत इख्तियार देती है कि तुम उनसे मुबादला करो, यानी कि ये कहो कि जो अगर तुम जो है अपने आप को हक पर समझते हो तो कहो अपनी जबान से कि अगर हम ना हम पर है तो अल्लाह की लानत अल्लाह की फटकार हम पर हो, अल्लाह हमें मौत से दो चार कर दे। चुनांचे अल्लाह तबारक ने इसी का जिक्र फरमाया पवन हाज कभी में बाली मा जा कभी ना इल्म, कि जो शख्स भी इस सिलसिले में ए नबी आपसे इल्म के आ जाने के बाद ये यहूद जो नजरान से इनका कबीला जो आया है
इनसे आपके हैं, अगर ये बावजूद है कि आप दलाइल और हुज्जत इनको दे दिए हैं, समझा नहीं, उसके बावजूद नहीं मान रहे, तो कहो इनसे तआलू आओ, नलो अब ना आना, हम अपने बच्चों को, अपने औलाद को, अपनी औरतों को इकट्ठा करें, और तुम भी अपने बच्चों को, अपनी औलाद को, अपनी औरतों को लाओ बुला करके, सब मदम दिल पर जाता रखा, फिर हम ऐलान अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह तेरी अल्लाह तू लानत फरमा, लानत अल्लाह, अल्लाह की लानत हो अल काज़िबीन जो झूठा है, तुम झूठे हो तुम पर अल्लाह की लानत हो, हम है तो हम पर अल्लाह की लानत हो। तो ये अल्लाह यानी दावत मुबाहला का जिक्र अल्लाह ने फरमाया है। और इसी तरह से उसके बाद में एक अहम बात ईसाइयों ही के हवाले से अल्लाह ने जिक्र फरमाई है कि ऐ नबी आप इनसे कहो कि तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैना व बैनकुम, आओ उस अहम बात की तरफ, उस कलिमे की तरफ जो हम में और तुम में यकसा है। यानी क्या है कि अल्लाह एक अल्लाह की इबादत, तुम्हारी जो किताब है तौरात जो है इंजील, उसके अंदर कहीं पर भी गैर अल्लाह की इबादत का हुक्म नहीं है, लिहाजा उसकी तरफ आओ। तो ये चंद अहकाम अल्लाह बता रहे हैं आयात के अंदर जिक्र किए हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम के अहकाम के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए।